तो कैसे हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे, यही मैं दिल से उम्मीद करता हूँ। तो आज हम जो टॉपिक देखने वाले हैं वो है, कभी कभी आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेजते हैं, मैसेज का पॉपअप भी शो करता है लेकिन साउंड नहीं सुनाई देता है। ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को होता है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए आइए। व्हाट्सएप पे आप आइए। व्हाट्सएप पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर 3 डॉट्स में जो क्लिक करना है आपको, और आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नोटिफिकेशन का एक फीचर मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए आपको कन्वर्सेशन टोन, ठीक है। ये आपको ना, अगर आपका बंद है या भी चालू है, बंद है तो आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। फिर यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन टोन, मतलब ठीक है, यहाँ से आपको कोई ऐसा टोन सिलेक्ट कर लेना है जो जोर से बजता हो, मतलब जैसे, ठीक है, मैंने ये कर रखा है। आप अपने हिसाब से सेट कर लेना, जैसे जोर से बजता हो वैसे। और यहाँ पर देखिए यूज़ हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, ये भी बहुत से लोगों का ऑफ रहता है, आपको इसे ऑन कर लेना है। इसकी वजह से भी कभी कभी मैसेज का साउंड नहीं आता। और लास्ट में यहाँ पर हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, यूज़ हाई प्रायोरिटी, ये भी आपको ऑन रखना है, ठीक है। अब जब आप ऐसा करेंगे तो जब भी आप पर मैसेज आएगा आपका नोटिफिकेशन का साउंड ज़रूर आएगा। और यही था व्हाट्सएप पे साउंड का प्रॉब्लम, मैसेज का साउंड ठीक करने का प्रोसेस। आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग।